Good morning, students. Have a nice day. Now will try to discuss important topics of FSC Part 1 Chemistry, Chapter 1 Basic Concept, Topic number 2 जिसका ऊपर मैंने नेम भी लिखा हुआ है Molecules। पहले हम इससे पहला टॉपिक जो हमने हिस्टोरिकल बैकग्राउंड एटम को डिस्कस किया था। सो नेक्स्ट हमारा जो लेक्चर है वो मॉलिक्यूल है, उसका दूसरा टॉपिक जिस टॉपिक का बेसिक कंसेप्ट का। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, तो आप इसको ध्यान से समझिएगा। तो मॉलिक्यूल के साथ में ना ये जो लेक्चर फ्लो लिखा हुआ है, ये लेक्चर फ्लो जो है ना, ये इसमें अंदर तमाम हेडिंग जो होती हैं वो टॉपिक से बिलोंग करती होती हैं। तो लेक्चर फ्लो एक बहुत ही बेस्ट मेथड है टू लेक्चर टॉपिक को रिप्रेजेंट करने का। तो इसलिए मैंने लेक्चर फ्लो को लिखा, आप इसको पॉइंट टू पॉइंट डिस्कस करें और हेडिंग को वन बाय वन करके डिस्कस करें, ताकि आपको टॉपिक जो है वो भी क्लियरली आपको समझ आ जाए, और जब आपने एग्जाम में पॉइंट टू लिखना तो आपको भी मुश्किल ना हो, आप उसके अकॉर्डिंग तो आप प्रिपेयर कर सकें। तो हमारा टॉपिक है मॉलिक्यूल्स। तो पहली हेडिंग में मैंने मॉलिक्यूल दिया लेक्चर फ्लो के अंदर, तो आइए हम मॉलिक्यूल को डिस्कस करते हैं। मॉलिक्यूल हमारे पास द स्मॉलेस्ट पार्टिकल ऑफ प्योर सब्सटेंस, जबकि हमारे पास जो एटम था वो हमने कहा द स्मॉलेस्ट पार्टिकल ऑफ एलिमेंट। तो उसमें हम कहते हैं द स्मॉलेस्ट पार्टिकल ऑफ प्योर सब्सटेंस व्हिच कैन एग्जिस्ट इंडिपेंडेंटली, जबकि हमारे पास जो एटम था वो एग्जिस्ट कर भी सकता था और एग्जिस्ट नहीं भी कर सकता था। तो डिफाइन the smallest particle of pure substance। इसके अंदर हमारे पास एलिमेंट भी आ जाता है, कंपाउंड भी आ जाता है, which can exist independently। तो ये हमारे पास जो है डेफिनेशन ऑफ मॉलिक्यूल की है कि द स्मॉलेस्ट पार्टिकल ऑफ प्योर सब्सटेंस में हमारे पास एलिमेंट भी आ जाते हैं, कंपाउंड भी, व्हिच कैन एग्जिस्ट इंडिपेंडेंटली, तो हम उसको मॉलिक्यूल्स कहते हैं, कॉल्ड मॉलिक्यूल। यहाँ तक था हमारे पास। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट हमारी क्लासिफिकेशन है। क्लासिफिकेशन ऑफ हमारे पास मॉलिक्यूल्स। तो हम क्लासिफिकेशन ऑफ मॉलिक्यूल, तो मॉलिक्यूल जो है वो थ्री टाइप्स के इनको मजीद क्लासिफाइड किया जाता है ऑन द बेसिस ऑफ पॉइंट वन, हमारे जो मैंने यहाँ लिखा हुआ साथ नेचर, नेक्स्ट पॉइंट एटॉमिसिटी, साइज, नेचर, सेकंड पॉइंट एटॉमिसिटी, थर्ड पॉइंट हमारे पास जो है वो है साइज। तो इनकी बेस पर हम इनको डिफाइन करेंगे। तो सबसे पहले हम पॉइंट पे चलते हैं नेचर, नेचर को डिस्कस करते हैं। तो नेचर के अंदर आगे देयर आर टू टाइप्स ऑफ मॉलिक्यूल्स, इसके अंदर आगे दो उसकी मजीद मॉलिक्यूल की दो टाइप्स होती हैं। टू टाइप ये हमारे पास नेचर के अंदर। अगर हम इसको इस सब रिप्रेजेंट करें, पहली पॉइंट है
नेचर नेचर आर टू टाइप ऑफ मॉलिक्यूल। इसके अंदर दो तरह के मॉलिक्यूल प्रेजेंट है। एक जो मैंने लिखा सबसे पहले होमो एटॉमिक, ये हमारे पास इसकी टाइप्स हैं फ्यूज, और उसके बाद हमारे पास है हेट्रो एटॉमिक मॉलिक्यूल। तो नेचर की बेस पर इसकी कितनी टाइप्स है? दो। एक होमो में सेम, हेट्रो में डिफरेंट। तो हम कह सकते हैं कि हमारे पास होमो के अंदर हमारे पास मॉलिक्यूल व्हिच कंसिस्ट ऑफ सेम और द वन काइंड ऑफ एटम, which consist of same atom or one kind of atom। तो कौन कौन से हो सकते हैं? ऑक्सीजन, फॉस्फोर। तो ये हमारे पास होमोटॉमिक है, सेम। इसके अंदर ऑक्सीजन के टू मॉलिक्यूल सेम है, और फास्फोर को देख लो तो इसको हम कहते हैं होमो। हेट्रो के अंदर क्या होता है? डिफरेंट मॉलिक्यूल्स होते हैं हेट्रो के अंदर। तो जैसे कि हम कहते हैं व्हिच कंसिस्ट ऑफ डिफरेंट टाइप ऑफ एटम। तो उसको हम क्या कहेंगे? हमारे पास हेट्रोटॉमिक। जैसे कि कार्बन मोनोऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक हो गया। हमारे पास ग्लूकोज आ जाता है। तो इस तरह के जो हमारे पास है वो हेट्रोटॉमिक मॉलिक्यूल कहलाते हैं। ये हमारे पास ऑन द बेसिस ऑफ द नेचर। अब हम डिस्कस करेंगे ऑन द बेसिस ऑफ द एटॉमिसिटी। ये मैं रिमूव कर रहा हूँ। एटॉमिसिटी मीन नंबर ऑफ एटम, कि इसके अंदर कितने नंबर ऑफ एटम प्रेजेंट है उसको हम एटॉमिसिटी कहते हैं। एटॉमिसिटी नंबर ऑफ एटम प्रेजेंट। तो उसे कहते हैं एटॉमिसिटी। तो एटॉमिसिटी हमारे पास के अंदर इसके आगे दो टाइप्स हैं। एक है मोनोटॉमिक, ठीक हो गया। तो अगर मोनोटॉमिक मॉलिक्यूल एंड पॉलीटॉमिक, तो आगे हम एटॉमिसिटी की बेस पर आगे दो टाइप्स है, एक मोनो है एक पोली है। तो एटॉमिसिटी में नंबर ऑफ एटम प्रेजेंट। तो अगर हम इसकी एग्जांपल लें तो जैसे कि हीलियम है, हीलियम में एक एटम प्रेजेंट है। अगर हम वाटर की एग्जांपल लें, वाटर के अंदर हमारे पास दो एटम की तीन मॉलिक्यूल हैं। अगर हम ग्लूकोज की एग्जांपल लें C6H12O6, तो इसके अंदर टोटल 24 हमारे पास कार्बन के 6, हाइड्रोजन के 12 और ऑक्सीजन के 6, तो हमारे पास टोटल 24 एटम्स प्रेजेंट है। इसको एटॉमिसिटी कहते हैं। तो मोनो में ना होता है कि जिसके अंदर which consist one एटम, इसके अंदर नंबर ऑफ एटम जो है वो एक मौजूद हो, तो उसको हम कहते हैं मोनो। मोनो में कहते हैं एक। तो इसके हम अगर एग्जांपल ले तो हमारे पास जैसे कि हाइड्रोजन की एग्जांपल है। तो इस तरह और हमारे पास जो एग्जांपल नोबल गैसेस, हीलियम, नियॉन, आर्गन, तो तमाम की जो नोबल गैसेस वो भी हमारे पास मोनोटॉमिक मॉलिक्यूल कहलाते हैं। पॉलीटॉमिक में हमारे पास इसमें हमारे पास नंबर ऑफ एटम एक होते हैं। इसमें हमारे पास डिफरेंट नंबर ऑफ एटम सेम भी हो सकते हैं, डिफरेंट भी हो सकते हैं।
more than one atom will be same or different। वो सेम भी हो सकते हैं, डिफरेंट भी हो सकते हैं। तो यहाँ हमारे पास एग्जाम्पल है कार्बन मोनोक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड C6H12O6, ठीक हो गया। तो यहाँ देखो हमारे पास कार्बन ये डिफरेंट भी है, ठीक हो गया। तो ये हमारे पास डायटोमिक आएगी, डायटोमिक ऑन द बेसिस ऑफ द नंबर ऑफ एटम। ये हमारे पास ट्राई है, इस तरह इसका भी कुछ नहीं होगा। तो हमारे पास टेट्रा पेंटा आगे जितने नंबर ऑफ एटम प्रेजेंट होते हैं हम उनको नाम देते जाएंगे। अगर 5 है तो पेंटा, 6 है तो हेक्साटोमिक मॉलिक्यूल आएगा। उसके बाद हमारे पास है ऑन द बेसिस ऑफ साइज। तो साइज के बेस पर आगे दो है, एक हमारे पास माइक्रो मॉलिक्यूल, एक माइक्रो है और एक मैक्रो लार्ज मॉलिक्यूल, हो गया। तो ये है स्मॉल साइज एंड सिंपल मॉलिक्यूल। जैसे कि हमारे पास कार्बन डाइऑक्साइड हमारे पास आ जाती है, उसके अलावा हमारे पास इसमें और भी ले लो H2 एग्जाम्पल, ये हमारे पास की एग्जाम्पल है। जबकि मैक्रो मॉलिक्यूल के अंदर हमारे पास लार्ज साइज और उसके अलावा हमारे पास कॉम्प्लेक्स हो गया। जैसे कि स्टार्च एग्जांपल, स्टार्च, होमोग्लोबिन, ग्लोबल, सेलुलोज, ठीक हो गया। इस तरह ये हमारे पास लार्ज मॉलिक्यूल है। तो अगर हम होमोग्लोबिन के फंक्शन को देखें, फंक्शन ऑफ तो इसके अंदर क्या है हमारे पास कि ये हमारे पास ब्लड प्रोटीन है, रन ऑक्सीजन, ये ऑक्सीजन को रन कराती है फ्रॉम लंग्स थ्रू ऑल आवर बॉडी, और बॉडी के अंदर रन करवाती है। और ये हमारे पास 18,000 टाइम हायर है देन हाइड्रोजन एटम से, ठीक हो गया। हाइड्रोजन एटम से हायर है। और इसके अंदर हमारे पास ईच जो मॉलिक्यूल है वो होमोग्लोबिन का वो बना होता है 10,000 एटम से। किससे बना होता है? ये हमारे पास हर मॉलिक्यूल जो होमोग्लोबिन का किससे बना होता है? 10,000 एटम से मिलके बना होता है हर एक मॉलिक्यूल। और उसके अलावा ये होमोग्लोबिन जो है ये हाइड्रोजन पर मुश्तमिल है, कार्बन पर, नाइट्रोजन पर, ऑक्सीजन पर और आयरन पर मुश्तमिल होती है। तो ये था हमारा टॉपिक जिसके अंदर हमने मॉलिक्यूल को देखा, क्लासिफिकेशन देखी, उसके आगे टाइप्स, उसके आगे मजीद टाइप्स देखी, उसकी फिर एग्जांपल्स हमने उसको किया। तो ये हमारा टॉपिक जो है वो हमारा कंप्लीट हो गया। तो आपको अकॉर्डिंग टू द लेक्चर ब्लॉग्स आप मुझे उम्मीद है कि आपको अच्छी समझ आ गई, तो उसके अकॉर्डिंग आप उसको एक्सप्लेन करें।